ग्लास नहीं ग्लास नहीं डालने लगा तो फिर मैंने कहा ना आने फिर डालता अली ये लो बाबा आपके लिए लिखे हैं
ये उसमें हाइपर नहीं करते ना। एकदम हाइपर हो रही है। इसको बढ़ा दे रही है। कटोरी रख दूँ ना, इसमें देखो ठंडी हो जाएगी। ज़्यादा ना और क्या होता है